Hello students, good afternoon to all of you. Myself Dr. Rajan Sharma. Today I am here to present a lecture on state of matter for class 9th. So this is the first chapter for the class 9th, state of matter. It's come under chemistry, and so today we will test the basic points under state of matter. And in this state of matter, the main points are basically what we will learn today, that the properties of solids, liquid and gases, and their interconversion methods like evaporations, boiling points, sublimations, condensation. All these points we will elaborate in this today lecture, and the kinetic energy theory, and what are the effect of kinetic energy theory on the different factors. So all these points we will discuss in detail today. So let's start our topic, state of matter. So basically, there are three main state of matter. Number one is solids. Solids. First of all, I will let you know what is the term matter. Matter is anything that occupies space and has mass. Anything that occupies space and has mass is named as matter. Suppose I have a stick in my hand. This stick is also a matter. This chair is here, basically chair. This chair is also a matter. Copy is also a matter. Anything that occupies space and has mass is named as matter. For example, you have a cell phone in your hands. Cell phone is also a matter. तो कोई भी चीज ऐसी हो जिसका कोई मास हो या जिसका वेट हो उसको हम क्या बोलते हैं? मैटर बोलते हैं. सो दिस मैटर इज बेसिकली कैटेगराइज इनटू थ्री फर्दर कैटेगरीज. नंबर वन इज सॉलिड, नंबर सेकंड इज लिक्विड, एंड नंबर थर्ड इज गैस. सो द सॉलिड्स आर बेसिकली मेड अप ऑफ पार्टिकल्स. सो यू कैन सी दिस पार्टिकल्स. दिस पार्टिकल्स बेसिकली दे आर टाइटली पैक्ड. इफ यू सी फ्रॉम द डायग्राम you will come to know that this state of matter, that is solid, is made up of particles, and the particles are tightly packed. So solid ki aapne property ye yaad karni hai ki jo solid mein jo particles hote hain un particle ke beech mein jo ye space kya hoti hai bahut hi kam hoti hai. This space ko hum kya bolte hain? Intermolecular space. Kya bolte hain? Intermolecular space bahut limited hoti hai. So, अगर आपसे कोई पूछता है what is remittance solid, तो solid are basically they are basically composed of particle which has very less intermolecular space and they are basically tightly packed. The solids are basically they are tightly packed. Okay, next. So solids are closely packed, you can say tightly packed, and the particles they have the fixed position. पार्टिकल पोजीशन क्या होती है? फिक्स्ड होती है. एग्जांपल लेते हैं, जैसे आप सपोज ऐसा है कि सपोज यू आर स्टैंडिंग इन अ बस एंड द बस इज टोटली फिल्ड विद द पीपल्स और द पर्सन. सो इन दिस केस अगर आप एक बस में हैं और बस में सभी के सभी आप एक फिक्स पोजीशन पे खड़े हैं, बस में बिल्कुल स्पेस नहीं है, तो क्या आपकी मूवमेंट हो रही है? नहीं. तो आपकी पोजीशन क्या है? फिक्स्ड. आप किस स्टेट में है? सॉलिड स्टेट में. तो सिंपल सी बात आपने याद रखनी है, जब आपके पार्टिकल की कोई भी मूवमेंट नहीं हो रही, उस वो जो पार्टिकल है अपनी फिक्स पोजीशन पे हैं, तो उस स्टेट ऑफ मैटर को क्या बोलेंगे आप? सॉलिड्स बोलेंगे. तो सॉलिड्स की प्रॉपर्टीज क्या है? दे आर क्लोजली पैक एंड दे हैव द फिक्स पोजीशन. फिक्स पोजीशन का मतलब है ये पार्टिकल आपको यहीं मिलेगा, ये पार्टिकल आपको कुछ देर के बाद यहां नहीं मिलेगा, ना तो यहां मिलेगा ना तो यहां मिलेगा. इसकी पोजीशन क्या होगी? फिक्स. ये कहीं मूव ही नहीं कर सकता. व्हाई? बिकॉज दे हैव द वेरी लिमिटेड स्पेस, सो दे कैन नॉट मूव फ्रॉम ईच अदर. Second thing is that these particles they have strong force of attraction. इनके बीच में force of attraction क्या होती है? बहुत ही strong होती है. So due to this they cannot move further. They are totally attracted by the corresponding nearby particles. So hence they exist in a closely packed form. So due to this, ये देखिए आप, जब सारे particles एक साथ साथ बैठे हैं, tightly packed हैं, तो ये स्टेट कौन सी आ गई आपकी? सॉलिड. तो इसकी जो आप ये क्या होती है, इट इज बेसिकली अ रिजिड इन नेचर. रिजिड का मतलब है बहुत हार्ड है ये. अगर आप कल को आप एग्जांपल ले लेते हैं, सपोज आपके पास कोई भी ऐसा पैकिंग मटेरियल है जो एक सॉलिड है,
उसको आप कंप्रेस करेंगे, कंप्रेस नहीं हो सकते। जैसे आपके पास ये चेयर है, चेयर कंप्रेस कर सकते हैं आप, स्क्वैश कर सकते हैं चेयर, नहीं, सॉलिड है ये। कोई भी सॉलिड, आपके पास डस्टर है, डस्टर का जो होता है बेसिकली या वुड डस्टर होता है, क्या डस्टर को आप स्क्वैश कर सकते हैं? नहीं कर सकते। अप टू लिमिटेड फोर्स आप उसको स्क्वैश नहीं कर सकते। तो सॉलिड्स में क्या होता है, आपके पास, आप इमेजिन करिए, यू हैव बेसिकली अ बॉटल एंड बॉटल इज फिल्ड विद द बेसिकली स्मॉल स्मॉल दैट दैट यू कैन से दैट स्मॉल बॉल्स, यू कैन से इट इज फिल्ड विद स्मॉल बॉल्स एंड बॉल्स आर टाइटली पैक्ड इन द बॉटल। सो दिस एंटायर स्ट्रक्चर विल बिहेव यू जस्ट लाइक अ सॉलिड। So if you want to squash it from the outside, it will not able to squash. So this means that they are tightly packed. They have not have any limited space. So they cannot move further inside. So this is, so therefore solids are rigid in nature. Solid जो होते हैं बेटा वो कैसे होते हैं? They are rigid. Rigid का मतलब होता है वो आपस में, जब उसको आप बाहर से force लगाओगे ना, वो अंदर की तरफ compress नहीं हो सकते। इसको बोलते हैं आप rigid. Next. तो सबसे जो next property solids की आती है, solids have fixed shape. इनकी shape क्या होती है? Fixed shape. कोई भी solid आप देख लीजिए, जैसे आपके पास घर में laptop है, आपके पास mobile है, इनकी shape क्या है? Fixed shape है. इनका volume भी क्या होता है? Fixed. Volume का मतलब है इनका जो area, जितना area वो कर रहे हैं, cover कर रहे हैं, वो भी क्या होता है? Fixed होता है. अच्छा, सबसे important property आती है, ये आपको मैंने पहले भी बताया था कि जो solids में जो particles होते हैं, ये particle tightly packed होते हैं. ये बात अब याद रखिए, tightly packed. फिर से देखिए, tightly packed है, और इनके बीच में जो पार्टी के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होती है? बहुत ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है. इसका मतलब अट्रैक्शन ज्यादा है तो कहीं मूव ये नहीं कर सकते. अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगी तो मूव कर सकता है. अगर दो दोस्त, जैसे कोई दो दोस्त हैं, उनके बीच में बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग है, उनके अट्रैक्शन क्या बहुत ज्यादा, तो वो कभी आप दोस्ती नहीं छोड़ेंगे. ऐसा ही होता है, जो पार्टिकल्स हैं इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा है, तो ये एक दूसरे को छोड़ के नहीं जाएंगे. इसका मतलब दे कैन नॉट फ्लो. सॉलिड की प्रॉपर्टी क्या है? फिक्स शेप होती है, फिक्स वॉल्यूम होता है, एंड दे कैन नॉट फ्लो. फ्लो क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होती है? बहुत ज्यादा होती है. नेक्स्ट इज लिक्विड. नेक्स्ट, तो अब आप देखिए सॉलिड्स में और लिक्विड में आप कंपैरिजन देखिए. आप, आपके सामने डायग्राम है, डायग्राम को बहुत ध्यान से आपने इमेजिन करना बेटा. आपने, यू हैव टू सी द डायग्राम वेरी क्लियरली. फ्रॉम द डायग्राम यू विल फाइंड योर आंसर एग्जामिनेशन में. यू जस्ट नीड टू हैव अ लुक ऑन दिस डायग्राम एंड यू कैन राइट इन ऑन योर लैंग्वेज. लाइक इन द लिक्विड यू सी दैट लिक्विड इज अ स्टेट ऑफ मैटर. मैटर वी हैव थ्री स्टेट्स, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. द सेकंड स्टेट इज लिक्विड. इन द लिक्विड इट इज मेड अप ऑफ दीज स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स. ओके, suppose this is a water molecule, so these all are water, small small water molecules. So you can see there is a intermolecule for, there is a intermolecular space over here. These are the intermolecular space. इसका मतलब है ये सब particle के बीच में बेटा क्या आपके पास क्या है? खाली जगह है, खाली void volume बोलते हैं. क्या बोलते हैं? Void volume. Void volume को क्या बोलेंगे आप? Intermolecular space. अब ये खाली जगह होने की वजह से तो इसका जो volume क्या हो गया, थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है. वॉल्यूम थोड़ा सा क्या होता है? इंक्रीज हो जाता है. अब जब इनके बीच में थोड़ी सी स्पेस आ जाती है बेटा, तो इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाती है? थोड़ी सी कम हो जाती है. आप कॉपीज पे एक चीज अभी लिख लीजिए कॉपीज पे कि फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस बिटवीन द पार्टिकल. फिर से बोल रहा हूं, फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस बिटवीन द टू पार्टिकल. इसका मतलब ये है, अगर दो पार्टिकल के बीच में स्पेस बहुत कम है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा आपका? बहुत ज्यादा होगा. सॉलिड के केस में देखा था आपने, पार्टिकल के बीच में स्पेस क्या है? बहुत कम है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है वहां पे? बहुत ज्यादा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है. यहाँ पे दो पार्टिकल के बीच में स्पेस क्या है? थोड़ा सा ज्यादा है एज कंपेयर टू सॉलिड. तो यहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा सा क्या होगा? कम होगा. फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होने की वजह से ये जो पार्टिकल है ये एक दूसरे से कहां जाएंगे? दूर दूर जा सकते हैं. दे कैन मूव अवे फ्रॉम ईच अदर. सो देयरफॉर द पार्टिकल दे कैन इजिली फ्लो इन द केस ऑफ लिक्विड, बट दे कैनॉट फ्लो इन द केस ऑफ सॉलिड. ये बात आपने ध्यान देनी है इसमें कि लिक्विड के केस में पार्टिकल के बीच में स्पेस क्या होती है? सॉलिड से थोड़ी सी ज्यादा होती है, जिसकी वजह से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होता है?
बहुत कम होता है. सो देयरफॉर दिस पार्टिकल कैन इजीली मूव. अब आपने यहाँ पे मूवमेंट के जो प्रॉपर्टी हमारे पास आ रही है उसको हम क्या बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी. काइनेटिक एनर्जी का मतलब होता है टेंडेंसी ऑफ ए मॉलिक्यूल टू मूव. तो अगर हम बात करें सॉलिड्स में, सॉलिड्स में क्या पार्टिकल मूव कर सकते हैं? नो. तो सॉलिड में काइनेटिक एनर्जी आपके पास नहीं है. यहां पार्टिकल मूव कर सकते हैं? यस. तो यहां पे आपके पास काइनेटिक एनर्जी है. तो सॉलिड में काइनेटिक एनर्जी नहीं है, लिक्विड में काइनेटिक एनर्जी है. कोई आपसे पूछता है, इफ somebody asks you in the examination that why a liquid have kinetic energy, तो ये आंसर आपका क्या होना चाहिए? Because in the liquid the particles are, they are present with some distance from each other. First point. Second, due to the intermolecular space the force of attraction is less. Next point, due to this the particles are away from each other and hence they can move randomly in the free space. And if anything, if any atom or any particle move on its own virtue, so it means it has the kinetic energy. So basically liquid, they have kinetic energy. Next. So closely packed, not as much as the solid. So ye closely packed hai, but solid se kam closely packed hai, kyunki isme thodi si kya aa rahi beech mein, they have intermolecular space. Next. So you can see, लिक्विड्स दे आर नॉट रिजिड. लाइक आपके सामने ऐसा है कि आपके यू हैव दैट ग्लास फिल्ड विद वाटर, अगर आप उसको ऐसे कंप्रेस करेंगे तो ये हल्का सा क्या हो सकता है, कंप्रेस हो सकता है. क्या हो सकता है? कंप्रेस. जैसे आपके पास एक पॉलिथीन है, पॉलिथीन में आप वाटर ले लीजिए, तो वाटर को आप हल्का सा ऐसे क्या कर सकते हैं, कंप्रेस कर सकते हैं. तो इसका मतलब दे कैनॉट बी, बेसिकली दे आर नॉट रिजिड बट दे कैनॉट बी स्क्वैश. स्क्वैश एक लिमिट तक उसको कर सकते, बट एक लिमिट के बाद उसको आप स्क्वैश नहीं कर सकते, क्योंकि उसका वॉल्यूम क्या है, इट हैज वॉल्यूम. तो वॉल्यूम की वजह से एक लिमिट के बाहर आप उसको स्क्वैश ऐसे नहीं कर सकते. नेक्स्ट, दे हैव नो फिक्स शेप. लिक्विड दे हैव नो फिक्स शेप. शेप फिक्स नहीं है. शेप किस पर डिपेंड करती है लिक्विड्स की? जोन्स आपका क्या होगा, कंटेनर होगा. इट डिपेंड अपॉन द कंटेनर. तो जैसे एग्जांपल है, जैसे आपके पास एग्जांपल ले लेते हैं बेटा, आप जैसे आप शेप की बात कर लेते हैं, आपके पास दो अलग अलग तरह के बॉटल्स हैं, ठीक है. मान लीजिए आपने 500 ml का वाटर लिया, आपने लिक्विड है 500 ml, दो अलग अलग आपके पास डिजाइन की बॉटल्स हैं. एक बॉटल में लिक्विड का शेप क्या हो गया, अलग आ गया. सेकंड में लिक्विड का शेप क्या आ गया, अलग आ गया. तो लिक्विड किस पर डिपेंड करता है? जो कंटेनर में आप, जिसमें आप लिक्विड यू आर बेसिकली पोरिंग इट, तो इट डिपेंड अपॉन द दैट शेप. सो इन द लिक्विड द मेन पॉइंट्स आर, पार्टिकल्स आर अवे फ्रॉम ईच अदर, दे कैन मूव, दे हैव काइनेटिक एनर्जी एंड दे कैन रैंडमली मूव एंड दे कैनॉट बी स्क्वैश्ड. वो आपस में हम उसको एक पॉइंट के बाद स्क्वैश नहीं कर सकते. नेक्स्ट इज गैसेस. अब गैसेस में क्या, देखिए अब ये पार्टिकल के बीच में स्पेस क्या हो गई, लिक्विड से भी क्या हो गई, ज्यादा इंक्रीज हो रही है. यहां देखिए पार्टिकल के बीच स्पेस देखिए क्या हो रही है, इंक्रीज हो गई. कंसेप्ट लगाइए वही, फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस. यहां डिस्टेंस पार्टिकल के बीच में क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो फोर्स क्या हो रही है, यहां पे डिक्रीज हो जाएगी. यहां फोर्स क्या हो रही है, पार्टिकल के बीच में डिक्रीज हो जाएगी. जब फोर्स डिक्रीज हो जाएगी, ये पार्टिकल दूसरे से कहां चले जाएंगे, दे मूव अवे फ्रॉम ईच अदर एंड दे हैव द मोर इंटरमोलिकुलर स्पेस. इनके बीच में इंटरमोलिकुलर स्पेस क्या हो जाएगी, बहुत ज्यादा हो जाएगी एंड दे हैव मोर काइनेटिक एनर्जी एज कंपेयर टू द लिक्विड एज वेल एज द सॉलिड्स. दे हैव द, अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी कहां पे होगी, तो आपने क्या आंसर देना है, गैस स्टेट में. व्हाई? बिकॉज़ इन द गैस स्टेट the particles are separated from each other at the more distance as compared to the liquid and they have the least force of attraction as compared to the liquid and hence they can easily move and they have the maximum kinetic energy. Less dense than air, unreactive. Density ka matlab kya hota hai,
डेंसिटीज मीन्स नंबर ऑफ पार्टिकल पर यूनिट वॉल्यूम. लाइक अगर आप बात करते हैं सॉलिड्स में, लिक्विड्स में और गैस में, आई विल शो यू एग्जाम्पल. इन द सॉलिड्स द पार्टिकल्स आर, आप एक फॉर्मूला लिखिए, कॉपी से फॉर्मूला लिखिए, डेंसिटी इज इक्वल टू नंबर ऑफ पार्टिकल पर यूनिट वॉल्यूम. नंबर ऑफ पार्टिकल पर यूनिट वॉल्यूम, उसको डेंसिटी बोलते हैं. फॉर्मूला कॉपी से लिख लीजिए आप सभी. तो हम ऐसा करते हैं, आपके पास तीन, आपको मैं देता हूं वॉल्यूम, देता हूं वॉल्यूम हमारे पास तीन क्या है. मान लीजिए दिस इज अ ग्लास सॉलिड में, अगर इसको मैं सॉलिड में कन्वर्ट करता हूं, यहां सारे पार्टिकल्स भर दूंगा, ये सारे क्या कर दूंगा पार्टिकल्स, इसको क्या कर दूंगा फिल्ड कर दूंगा, ठीक है. और नंबर ऑफ पार्टिकल सॉलिड में क्या हो जाएंगे आपके बेटा, सबसे ज्यादा आएंगे, क्योंकि स्पेस क्या है सॉलिड में बहुत कम है. अगर आपको मैं दिखाता हूँ, बैक करिए जरा इसको, बैक करिए, बैक पीछे पीछे ले जाइए, पीछे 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 ले जाइए, पीछे ले जाइए, पीछे पीछे, हाँ पीछे ले जाइए, पीछे ले जाइए, पीछे, हाँ. अगर हम बात करें बेटा यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर यूनिट वॉल्यूम क्या है, बहुत ज्यादा है, तो यहाँ पे डेंसिटी क्या है, सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल ज्यादा है पर यूनिट वॉल्यूम, तो सॉलिड की डेंसिटी क्या होती है, बहुत ज्यादा होती है. नेक्स्ट, अब देखिए लिक्विड्स में क्या है, नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट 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 आगे चलिए. अब लिक्विड्स में देखिए बीच में थोड़ा सा क्या आ रही है, इंटरमोलिकुलर स्पेस आ रही है, तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स एज कंपेयर टू सॉलिड थोड़े से क्या हो गए, क्या हो रहे, कम हो रहे हैं, और वॉल्यूम भी क्या हो गया बेटा यहाँ पे इंक्रीज. डेंसिटी का मतलब होता है नंबर ऑफ पार्टिकल पर यूनिट वॉल्यूम, पार्टिकल्स भी कम हो रहे हैं, वॉल्यूम भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है. इसका मतलब यहाँ पे डेंसिटी क्या हो रही है, कम हो रही है, डेंसिटी क्या हो रही है, कम. नेक्स्ट अब गैस में देखिए नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने यहाँ पे, कम है, वॉल्यूम भी क्या है, बहुत ज्यादा है, तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स भी कम है, वॉल्यूम भी ज्यादा है, तो इसकी डेंसिटी क्या होती है, लीस्ट होती है. तो आपसे पूछा जाएगा सॉलिड है मैक्सिमम डेंसिटी, क्योंकि वहां पार्टिकल्स क्या हैं, बहुत ज्यादा हैं और टाइटली पैक्ड हैं, वॉल्यूम कम है. लिक्विड में पार्टिकल्स क्या हैं, दूर दूर हैं, वॉल्यूम ज्यादा है, तो डेंसिटी कम है. गैस में नंबर ऑफ पार्टिकल्स कम है और वॉल्यूम भी बहुत ज्यादा है, इसलिए यहाँ पे भी डेंसिटी क्या होती है, लीस्ट होती है. नेक्स्ट, सी नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या हैं, दूर दूर है, डेंसिटी, डेंसिटी का मतलब अगर आपको नहीं समझ लग रहा है तो आप ऐसा देख सकते हैं, क्लास है, मान लीजिए क्लास में आपके पास, अगर ऐसा करते हैं जैसे बीन आपके पास क्लास है, उसमें आपके पास 16 आपके पास चेयर्स हैं, अगर 16 के 16 चेयर्स आपकी पूरी फील्ड है, तो डेंसिटी क्या है, मैक्सिमम है. सेकंड केस में 16 चेयर में से वी हैव ओनली 10 चेयर्स, तो डेंसिटी क्या है, थोड़ी सी कम हो गई. थर्ड केस में क्या है, वी हैव ओनली 2 चेयर फील्ड, डेंसिटी क्या हो गई, और कम हो गई. तो सॉलिड केस में पार्टिकल्स क्या है, टाइटली पैक्ड है. फर्स्ट केस में 16 के 16 आ गया सॉलिड, लिक्विड में थोड़े से कम हो गए, दूर दूर बैठ गए, गैस में बिल्कुल ही दूर दूर बैठ गए, तो उसमें क्या है, उसमें लीस्ट डेंसिटी है. नेक्स्ट, गैस में डेंसिटी लीस्ट है. नेक्स्ट, नॉट फिक्स्ड शेप, दे कैन बी स्क्वैश. अगर आपके पास एक गैस, उसको आप क्या कर सकते हैं, जैसे ये देखिए.